अस्सलाम वालेकुम। डेरा इस्माइल खान से अरुण भाई हैं जी, उन्होंने ये बैट ऑर्डर किया जी। बैट की बुट जो है जी वो रावला कोट बुट बैट है। भाई ने अपनी मर्जी से कलर चूज किया जी, ब्लैक एंड येलो में, और बैक साइड पे भाई ने अपना नेम प्रिंट करवाया है। साथ भाई ने इनर जो हैं प्रोफेशनल इनर, उनका ऑर्डर दिया जी कि सेम इसी कलर में ब्लैक एंड येलो के कॉम्बिनेशन में इनर भी साथ भेज दें। और साथ ये बैट कवर भाई को मेरी तरफ से गिफ्ट है। कल इंशाल्लाह ये बैट भाई को डिलीवर